फ्रेंड्स, हमने ऑर्डर किया है एक कार्ड रीडर कम USB हब। पैटर्न इसका देखते हैं कैसा। पैटर्न की क्वालिटी हमेशा बढ़िया ही निकलती है, जैसा पहले भी मैंने यूज़ किया है और प्रोडक्ट्स उनके। ये कुछ एक तरह का बबल पेपर है ऊपर, और ये है ये टाइप USB A to टाइप USB-C है। सील खुली हुई है, देखते हैं। ये ऐसा कुछ निकल के आता है, साथ में एक पेपर टाइप एनवलप। केबल ठीक है, लेंथ अच्छी है। ये इसका मेमोरी कार्ड, ये कैमरे वाला कार्ड, ये 2 USB पॉइंट, एक 3.0 USB पॉइंट है। ये टाइप USB to टाइप A है। ठीक है, जो भी है अच्छा है, देखते हैं बाकी यूज करके। मॉडल नंबर